السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا من هذه اللذات، أي من تذكرة الموت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد. وقال الصحابة رضي الله عنهم أجمعين: وما جلاؤها يا رسول الله؟ قال: أكثروا من تلاوة القرآن وذكر الموت، أو كما قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم دوستوں اور بھائیوں اور بزرگوں، ماسٹر مختار صاحب ہر دل عزیز شخصیت تھے، نیک سیرت انسان تھے اور سماجی شخصیت تھے. میرا ذاتی طور پر بھی ان سے اچھا تعلق تھا، یہ میرے لیے خوش قسمتی ہے، حالانکہ وہ ہمارے بزرگوں میں سے تھے. بڑی محبت فرماتے تھے. میں کچھ عرصہ اپنی کچھ بیماری کی وجہ سے نہیں آ سکا یہاں جامع مسجد میں جمعہ کے لیے، تو مجھے میں وہاں فیصل آباد ہی رہا، مجھے ان کی فوتگی کی خبر ہی نہیں ہوئی. جب ان کے صاحبزادے نے مجھے بتایا ابھی چند دن پہلے ہی، تو میں تو بالکل ہکا بکا رہ گیا. اتنے ملنسار آدمی، خوش مکھ آدمی، سمجھدار آدمی، صالح آدمی ایک دم یہاں سے چلے گئے، اور بڑی اچھی موت اللہ نے ان کو عطا فرمائی. جیسے ہم لوگ دعائیں مانگتے ہیں کہ یا اللہ ایسے ہی چلتے پھرتے بلا لینا، اللہ نے ان کو ایسی ہی موت عطا فرمائی. تو میرے عزیزوں، مر تو سب نے ہی جانا ہے، انسان پیچھے اپنا اچھا تذکرہ چھوڑ جائے اور آگے کے لیے اچھی تیاری کر کے جائے. دیکھیں، یہ ہمارے بیانات رسمی نہیں ہیں، یہ ہماری تقریریں برائے تقریریں نہیں ہیں، یہ کسی مقصد کے پیش نظر ہیں. ان پروگرام سے مقصود ہی یہ ہے، کوئی میرے دل کا رخ سیدھا ہو، آپ حضرات کے دل کا، سب مسلمانوں کے دل کا رخ سیدھا ہو، اور سیدھا رخ وہ ہے جو اللہ کی طرف ہو. اگر ہم اللہ سے دور ہیں، میری تقریریں مجھے کوئی نفع نہیں دیں گی، آپ کے ان پروگراموں میں شرکت بھی آپ کو کوئی نفع نہیں دیں گی. دلوں کا رخ اللہ کی طرف رکھنا، آخرت کی طرف رکھنا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے جیسا کہ لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے. صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، یہ زنگ اترے گا کیسے؟ آپ نے فرمایا، قرآن کی تلاوت کثرت سے کیا کرو، موت کو یاد کثرت سے کیا کرو. اور یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو ہماری زندگیوں سے ایسے نکل گئیں جیسے ہمارا ان سے کوئی لینا دینا ہی نہ ہو. سبحان اللہ. موت کا تذکرہ گھروں میں نہیں ہوتا، گھروں میں رہنے کا تذکرہ ہوتا ہے، جینے کا تذکرہ ہوتا ہے کہ میری اولاد یہ کیا پڑھ لکھ کر بنے گی. پتہ نہیں کم میں اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی اولاد کو بڑا ہوتا ہوا، پھلتا پھولتا ہوا، کاروبار چلاتا ہوا دیکھوں گا. میری اولاد کا مستقبل فیوچر اچھا ہو جائے، اس کا مطلب ہم یہ لیتے ہیں کہ مرنے سے پہلے کی زندگی اچھی ہو جائے، مرنے کے بعد کی خیر ہے. یہ کیسا مستقبل ہے؟ یہ تو حال ہے. مستقبل تو شروع ہی موت کے بعد ہوتا ہے. اس کی کیا تیاری ہے؟ اس کے نہ گھروں میں تذکرے ہیں، نہ اس کی کوئی فکر ہے. مجھے خود بھی فکر ہے تو اس بات کی ہے کہ میں اپنی اس جیتی جاگتی دنیا میں کیسے پراپرٹی، نام، عہدہ، شہرت، مال، دنیا، گھر کما لوں، بنا لوں. اگر میری کوئی فکر، غم، اوڑھنا بچھونا ہے تو وہ یہی ہے. کیا ہم گھروں میں نہیں دیکھتے کہ ہمارے ہر وقت کے تذکرے؟ مال، جس کے پاس گاڑی نہیں وہ دن میں کئی دفعہ گاڑی کا تذکرہ کر لیتا ہے، اگر وہ گاڑی کی قریب قریب گنجائش میں ہے تو. گاڑی کب آئے گی، گاڑی کب آئے گی. اگر وہ گھر بنا رہا ہے، ہر وقت اس کے گھر کے تذکرے ہیں. دکان سے ڈبل دکان کرنا چاہتا ہے، ہر وقت اسی کی ادھیڑ بن ہے.
बस थोड़ा सी पैसे और आ जाए, एक और दुकान बन सकती है, एक और प्लाट ले सकता हूँ। इसी में जिंदगी गुजर जाती है। बीवी के सामने भी तस्करे इन्हीं बातों के, औलाद के सामने भी तस्करे इन्हीं बातों के। कभी घर बैठ के मौत का भी सोच लिया करें, मौत का भी तस्करा कर लिया करें, मौत को भी बोल लिया करें कि कोई नहीं, छोड़ जाना है ये सब कुछ। हमारी कब्र का क्या बनेगा, हमारी औलाद की कब्र का क्या बनेगा, मेरे बाद मेरा क्या बनेगा, मेरी औलाद का उनके मरने के बाद क्या बनेगा, ये तस्करे ही उठ गए मेरे अजीज। हमारा बचपन देहात में गुजरा, ऐसी नादानी और जहालत मुझे अच्छे तरीके से याद है। अगर कोई मौत का तस्करा करता तो हमें बूढ़ी मैं कहती थी, वो निमाशी दा टाइम है, सवेरे दा टाइम है, सवेर सवेरे मौत दा तस्करा नहीं करता, शाम का टाइम हो तो शाम को नहीं मौत का तस्करा करते। अजब बात है कि मौत के तस्करों पर पाबंदियां हैं। इसका तो तस्करा करेंगे तो दिल असर लेगा, वरना तो दिल जंग आलूद हो जाते हैं। दुनिया की मोहब्बत इसके ऊपर परतो डाल डाल कर ऐसी तह चढ़ा देती है कि इस पर खैर की बात पर असर भी नहीं करती। मौत को बोला करें, मौत को सोचा करें, मौत के तस्करे किया करें, कब्रिस्तान में जाया करें। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कुंतु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर फ़ज़ूरूहा। लोगों, मैंने आपको इब्तदाए इस्लाम में कब्रों पर जाने से मना किया था, लेकिन अब जाया करो। नया नया इस्लाम आया तो आपने कब्रिस्तान जाने से, कब्रों के पास जाने से रोक दिया कि अभी नए नए शिर्क से निकले थे, कहीं कब्र परस्ती की तरफ ना चले जाएं, कब्रों को ना पूजना शुरू कर दें। लेकिन जब ईमान पुख्ता हो गए फिर आपने फरमाया, नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर, मैंने पहले तुम्हें रोका था, लेकिन अब फ़ज़ूरूहा, अब कब्रिस्तान जाया करो। क्यों? फरमाया, फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, तुम्हें कुछ तो आखिरत याद आएगी। हम कब्रिस्तान नहीं जाते, हम देखे ना सारे बैठे, हम बाजार कितने शौक से जाते हैं, कब्रिस्तान कितने बुझे दिल से जाते हैं, जाते ही नहीं है कब्रिस्तान, बुझे दिल से क्या जाना है। बाजार वैसे ही चले जाते हैं, और भी चले होटल पे चलते हैं, चाय पी लेते हैं, ऐ भी चलते हैं, आज फलानी चीज कर लेते हैं, वैसे ही बाजार में जाके किसी दोस्त की दुकान पे बैठ गए। हमारा दिल लगता है बाजारों में और कब्रिस्तान से हम भागते हैं। हालांकि वो किसी ने कहा कि कब्रिस्तान के बाहर लिखा था कि मंजिल तो तेरी यही है, बस वक्त गुजर गया आते आते, उम्र गुजर गई आते आते, ऐसे ही लम्हे और अय्याम गुजर गए आते आते, मंजिल तो खबर थी, हम उसी को ही भूल गए। हजरत उस्माने गनी खबर पर जाते, इतना रोते थे कि दाढ़ी मुबारक गीली हो जाती थी। तो किसी ने कहा कि आप जन्नत और जहन्नम के तज़करे से तो इतना नहीं रोते, कब्र से इतना क्यों रोते हैं? फरमाया, मैंने आका मदनी अलैहिस्सलाम को फरमाते हुए सुना है कि कब्र आखरत के मरहलों में से पहला मरहला है, आखरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। इसमें जो पार हो गया वो पार है, जो इसमें रह गया वो रह गया। मैं सोचता हूं ना जाने इस मंजिल में क्या होगा। अरे जिनकी मंजिलें पार थी वो रोते थे, जिनको अपनी मंजिलों की कामयाबी की खबर ही नहीं हुई बेफिक्र है। दुनिया की मोहब्बत हमारे ऊपर जंग चढ़ा चुकी है, हम आखरत से गाफिल हो चुके हैं। मेरे अजीजों, नाराजगी माफी की तलब करने के साथ हम लोग मौत को से भागते हैं, हम लोग माल के पुजारी, हमें माल समझ आता है बस, और हमें कुछ समझ नहीं। हर आदमी की 24 घंटे की जिंदगी पैसा कमाने के पीछे कोई ऐसी लगी है कि हलाल और हराम तक की परवाह नहीं। कोई फौत हो जाए पीछे जायदादें शरीयत के मुताबिक तकसीम नहीं होती, बस जिसके कब्जे में जितना ज्यादा है उसी पे काबू होकर बैठा हुआ है। वो नहीं देता कि मुफ्ती साहब से पूछ लें कि मेरा इसमें से कितना हिस्सा बनता है। मौत से मोहब्बत है, मौत से नफरत है, हमें आखरत की कोई फिक्र नहीं है, हमें सिर्फ पैसा आता है, कुछ नहीं आता। मिलावट करनी पड़े, सौदा बेचते हुए झूठ बोलना पड़े, धोखा देना पड़े, किसी चीज का ऑर्डर लेते हुए ऐसी डेट देनी पड़े जिस डेट के बारे में अभी से पता है कि मैं इस डेट पे नहीं दे सकता, फिर भी डेट दे के गाहक ले लेना, जब डेट करीब हुई तो कोई कहानी डाल देना, इसलिए कि मुझे पैसे से गर्ज है, मुझे इससे गर्ज नहीं है कि मैं झूठ बोल रहा हूं सच बोल रहा हूं, पैसा आना चाहिए। बहुत ही ज्यादा खसारे की जिंदगी है मेरे अजीजों। मर जाना है, मर जाना है, मर जाना है,
किसी ने यहाँ नहीं रहना। ये मिंबरों कुर्सियों पे बैठने वाले भी मौत के घाट उतरेंगे। आप सब पूरा तो लंबा, ये सब मौत के घाट उतरेगा। क्या हमें ये किले की चार दीवारी नहीं डराती? एक वक्त था कि यहाँ क्या चहल पहल थी, क्या रेल पेल थी और क्या गहमा गहमी थी। क्या बादशाह बैठते थे, क्या सरदारान बैठते थे। इस किले के करीब से गुजरना भी मुश्किल था, दाखिल होना तो कई जगह से गुजरने के बाद होता था। आज खंडरात बना पड़ा है, वीरानी का हू का आलम है। क्या यहाँ एक वक्त ऐसा नहीं था कि धूम धाम थी। वो छोड़ गए, किधर है वो, उनकी कब्रों का भी पता नहीं है। हम कोई नए इस जहान में आए हैं। दुनिया है धोखेबाज है, धोखेबाज है। कोई नहीं यहां रहेगा, सबने चले जाना है। हारून रशीद के इंतकाल का वक्त आया तो उसको नजर आई मौत करीब है, खुद कफन मंगवाए। कफन देखा तो कहने लगे, मा अगना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया। है आज मेरा माल मेरे हाथों गया और मेरे कुछ काम ना आया। हलक अन्नी सुल्तानिया, मेरी बादशाहत भी आज मेरे हाथों से निकल। बीमारी बढ़ने लग गई। जब आसार करीब हुए तो फिर डॉक्टर बोले, डॉक्टर आए और उन्होंने इलाज किए, कोई इफाका ना हुआ। तो फिर आखिर में ये शेर कहने लगे, इन्ना तबीब अभी तिब्बी व दवाई ला यस्तीउ दिफा मकरूहिन कद अता। का जब मौत का पैगाम आ जाता है फिर ना किसी की तिब चलती है, ना किसी की दवा चलती है। हलकल मुदावी वल मुदावा वल्लजी गाबा वजलब दवा व मन इस्तरा। फिर कहने लगे, हाँ सुनो, इलाज करने वालों ने भी मरना है, इलाज कराने वालों ने भी मरना है, दवाया बनाने वालों ने भी मरना है, दवाया बेचने और खरीदने वालों ने भी मरना है। ये आखिरी जुमले कहे, फिर बनो हाशिम को बुलाया और उनको नसीहतें की। का देखो, इत्तेहाद बरकरार रखना, सरदारों की खैर खाई करना और अमानत की हिफाजत करना। तीन वसीयतें करने के बाद अपने बेटे अमीन और मामून के बारे में कहा, इनमें से अगर कोई आदमी, यानी कोई एक बेटा दूसरे बेटे पर सरकशी करने लगे तो उसको अपना खलीफा अमीर और मोमिनी न मानना, उसकी बैत तोड़ देना। फिर फरमाने लगे, यहाँ ना कोई रहा है ना कोई रहेगा। और फिर चंद ही लम्हे बाद रूह परवास कर गए। मेरे अजीज भाइयों, बादशाह तक चले गए, हम कौन है, किसने यहाँ रहकर देखा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनके लिए कायनात को वजूद मिला, लौ कानत दुनिया तबका लिअहदिन लकान रसूलुल्लाह अहक्क बिल बका। अगर दुनिया में किसी को रहने का हक हासिल था तो एक हस्ती को था कि जिनसे इजराइल भी पूछ कर आया था कि या रसूल अल्लाह, इजाजत हो तो ले जाओ, रहना चाहे तो अल्लाह फरमाता है रह ले, लेकिन एक पैगाम लाया हूं, इश्मा शित फइन्नक मैत। या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहे जितना रहना चाहे रह लें, लेकिन एक दिन आना होगा, हमेशा नहीं रहेंगे। अहबिब मन शित फइन्नक मुफारिकु। या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहे जिससे मोहब्बत करना चाहे कर लें, लेकिन एक दिन जुदाई इख्तियार करनी होगी। फिर आपने हजरत जुरैन ने कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहा है मोमिन की इज्जत और उसकी शराफत रात की तहज्जुद में। आप भी इस दुनिया से चले गए, मैं और आप क्या है। कब हम इस गफलत के जहान से बाहर निकलेंगे जिसने हमें बर्बाद कर डाला है। यह जिंदगी गुजरती गुजरती इंसान को मौत के घाट उतार देती है, पता नहीं चलता। अल्लाह को मुत्तकाजुर, कुरान कुरान अरबी सीखो मेरे अजीज भाइयों, कुरान सीखो, कुरान पढ़ो। कैसा दुख है, हमारा बेटा मास्टर डिग्री कर लेता है, एमफिल कर लेता है, पीएचडी कर लेता है, लेकिन कुरान का एक सफर सही तरीके से तजवीज से पढ़ना नहीं आता। यह उस बेटे का कसूर नहीं, ये इस बाप का कसूर है जिसने अपने बेटे को एबीसी तो सिखाई, एबो खोडो तो सिखाए, उसको कई किस्म के तलफ़ुज़ अंग्रेजी की यूनिवर्सिटी में दाखिले तो कराए, मगर उसको कुरान को तजवीज से पढ़ना न सिखाया। ये इस बाप का कसूर है। बेटी मेरी मास्टर डिग्री कर सकती है, लेकिन मेरी बेटी कुरान पढ़ना नहीं जानती, मेरी बेटी हदीस से वाकिफ नहीं, शरी मसाइल पाकी नापाकी से वाकिफ नहीं, पीछे ये बाप कसूर हुआ रहे। हमने अपनी नस्लों को जाया किया है, हमने अपनी नस्लों को जिबा किया है, हमने उनको कुरान से दूर रखा, खुद भी कुरान से दूर रहे। अखबार पढ़ डालते हैं,
सोशल मीडिया पे बैठते हैं तो रात को बिस्तर पे लेटे मोबाइल की फट्टी पे घंटा उंगली चलती रहती है। यही उंगली कुरान का एक सफा भी उलटने की ताकत नहीं रखती जो एक घंटा फेसबुक पे यूट्यूब पे चलती है। कहां चले गए हम? कुरान के अलावा ये चीजें हमें बचाएंगी? कुरान पढ़ो मेरे अजीज भाइयों, कुरान एक वक्त निकालो यौमिया कि ये मेरे 15 मिनट तिलावत के हैं, बस मैं कुछ नहीं जानता, ये मेरे 15 मिनट तिलावत के हैं। भला दुकान में जाकर, जी दुकान में शुरू में आते ये काम करूंगा, दफ्तर में फलां टाइम फारिग होता हूं, घर में फलां टाइम फारिग होता हूं, ये मेरा निजामुल औकात है कि ये 15 मिनट मेरे अल्लाह के कलाम कुरान के लिए हैं। मैं मोबाइल को घंटे दे सकता हूं, अल्लाह के कलाम को 15 मिनट नहीं दे सकता। ये कुरान छुड़ाएगा, ये मोबाइल नहीं छुड़ाएगा, मोबाइल तो पकड़वाएगा। अल कुरान शाफिउन मुशफ्फउन माहिलुन मुसद्दकुन, कुरान क़यामत वाले दिन सिफारशी बनकर रहेगा, या अल्लाह इसने मेरा ख्याल रखा, मेरी सिफारिश कबूल फरमाओ। फिर सिफारिश कबूल होगी कि नहीं होगी, मैं मुशफ्फउन, कुरान जिसके हक में सिफारिश करेगा मेरा रब कबूल करेगा। माहिलुन मुसद्दकुन, कुरान जिसके हक में मुद्दई बनकर आ जाएगा कि या अल्लाह इसको पार कर, वो पार होगा। जिसके बारे में मुद्दई बनकर आएगा कि इसको बर्बाद कर, वो बर्बाद होगा। कुरान से रिश्ता जोड़े, ये बचाएगा। बाकी तो सोशल मीडिया ने क्या करने वाला, कितना दुखड़ा है। हम कुरान को टाइम नहीं देते, अखबार को, खबरों को, चैनल्स को हम टाइम देते हैं, हम एक कुरान है जिसको टाइम नहीं देते। रोजाना 15 मिनट तिलावत मेरे अजीज भाइयों, रोजाना सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 तस्बीह दुरूद शरीफ हो, छोटा दुरूद शरीफ पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अगर ये दुरूद शरीफ अगर आप थोड़ा सा भी पढ़ लें सवाब ले जाएंगे, लेकिन इसको जितना बढ़ाते चले जाएंगे अजर बढ़ता चला जाएगा। सल्लल्लाहु अलैहि सय्यदना व सल्लल्लाहु अलैहि सय्यदना मुहम्मद वाल आलिहि व सहाबी, जितना आप उसको पढ़ाएंगे आप अजर पाते जाएंगे। लेकिन अगर आप सुस्त निकले हैं तो छोटा ही पढ़ लें, लेकिन सरकार का दुरूद तो जुबान से निकले। इसलिए मेरे अजीज भाइयों, दुरूद हो दुरूद, रोजाना इस्तिगफार हो, एक तस्बीह इस्तिगफार की, एक तस्बीह दुरूद की, एक तस्बीह तीसरे कलमे की, 15 मिनट की तिलावत, फर्ज नमाज का एहतमाम, ये रोजाना का हो रहा हो, फिर बेड़े पार हैं। वरना ऐसे ही मर गए तो कुछ ना मर, सालिया जय किए बैठे, गुजर गया। बूढ़ों से पूछो जवानियां निकल गई, ये कहते होंगे काश जवानी लौट आती। बीमार से पूछो कहते सेहत लौट आती। जब मरने वाला मैयत होती है उससे पूछो कहते जिंदगी लौट आती। और हम ऐसे ही गफलत में रहे, निबड़ दे निबड़ दे निबड़ गया जमाना, ना बदलियो फिर आशे व गाफलाना। जवानी दा नाज नखरा जवानी निबड़ गई, जवानी गलत जिंदगानी निबड़ गई, ओह एक ख्वाब शीरी कहानी निबड़ गई, निबड़ गई हयाती उजड़ गया खजाना। उथा पल दी पुछ गुछ इथा साल गल गए, ना सोच भिरा नहीं जवानी दा ढल गए, ओ बदबख्त जो बेअमल बेसमल गए, पकड़ सी ना उथ अम्मा बाबा भिराना। उथा नसी नसी दा होसन पुकारा, अमल दिया खिजावा अमल दिया बहारा, ना उथ अपने अपने ना उथ यार यारा, अमल दे सिवा उथ बिया आसराना। शाहन शाहें दे सिरते ना उथ ताज होसी, ना झंडा ना धूमधम ना राज होसी, खुदा दे गजब दी फकत गाज होसी, ओ हाजिर अदालत विच मुजरिमाना। ना रंगी महल उथ ना घोड़े ते जोड़े, तुम बेंदे कबर विच पे कीड़े मकोड़े, उथा कोई ना हामी जो हटके ते होड़े, चरागे अमल बिन उथा सो जलाना। अजल सिर ते कड़के तेरा दिल न धड़के, उच्चे गाटे आले भना गए हिन मड़के, न दे दे कबर को जो मगरूर खड़के, ओ कैदी कबर दे कबर कैद खाना। तो आजकल दे मोमिन दा क्या हाल पूछ दे, गुनाहे दे विच थी गए पामाल पूछ दे, मैं क्या आखा तो इंदी क्या चाल पूछ दे, हे कलमा जबान ते अमल का फराना। मेरे मदनी आका दी उम्मत सला कर, तू सरकार मदनी तो कुछ तो हया कर, निकल वन गुनाहे तो दामन बचा कर, मेरे सही को क्यामत दे अंदर ले जाना। वडी रब दी हस्ती वडी बारगाहे, वकीले अपीले दी कोई उथ ना जाहे, न लुक छप दी उठे न ध्रुक भाई दी जाहे, दुआ मंग फखर शाला पकड़ी खुदा ना। मेरे अजीज भाइयों, वो बड़ी ऊंची बारगाहे,
ये वकीलें अपीलें यहाँ चलती हैं, ये पैसा ताल्लुकात असर और रसूख यहाँ चलते हैं, वहाँ कुछ नहीं चलता, अमल का सिक्का चलता है। सब अमीर और गरीब उतर जाते हैं मौत के घाट में, कब्र के गड्ढे में उतर जाते हैं, कोई यहाँ नहीं रहता। अमीरी गरीबी नहीं है मेरे जिंदगी, तकवा और गुनाह ये असल है कि तू मुत्तकी था या गुनाहगार था, ये नहीं कि अमीर था कि गरीब था, घर बड़ा था कि छोटा था, गाड़ी थी मोटरसाइकिल थी। हमारी अकलों को पता नहीं क्या हुआ, हम पैसे वाले की इज्जत करते हैं, तकवे वाले की नहीं करते। हम मौलवी को मुल्ला समझते हैं और मौलवी की इज्जत इस पर करते हैं कि उसके पास सवारी अच्छी है, मोबाइल अच्छा है, घड़ी अच्छी है, कपड़े अच्छे हैं, घर अच्छा है, नाम अच्छा है। हम मौलवी की इज्जत इस बुनियाद पर करते हैं। ये मौलवी की इज्जत ना, ये तो दुनिया की इज्जत है। वो हाफिज कारी जो अमल का मुत्तकी है, शरीयत का पाबंद है लेकिन गरीब है, उसको मौली समझते हैं। जो माशाल्लाह ठाठ बांट के साथ आता है उसको सलाम करते हैं। ये कैसा मेयार जिंदगी है? जिसके पास पैसा हो भला परले दर्जे का बेनमाजी है, वो हमारा सर है, सल्यूट है। जो एक नंबर का मुत्तकी है उसकी परवाह कोई नहीं, ये पैसे के पुजारी नहीं तो और क्या है? हमें दुनिया सूझती है बस, और कुछ नहीं सूझता। इन दिमागों पे दिलों पे जंग लग चुका है। हम अपनी फितरत मुस्लिमा फितरत सलीमा को खो चुके हैं। अल्लाह ही हम पर रहम फरमाए तो फरमाए, वो इस्लाम के तौर अतवार हमसे निकल चुके हैं। अगर आज सहाबो अहले बैत निकल कर आते और हमें आकर देखते, उन्हें हमारे कलमे पर भी शक होता, उन्हें हमारे ईमान पर भी शक होता। दिन कयामत का होगा, अल्लाह अपने जलाल में होगा। यौम तशक्का कुस्समाउ बिलगमाम, आसमान फटेगा। वनुज़िल मलाइकतु तंज़ीला, फरिश्ते उतरेंगे। यौम यतु वालिन वला यदई, इंसान अफसोस के मारे उंगली जो मुंह में डालेगा तो यहां तक खा जाएगा। या लैतनी, है बर्बादी, या वैलता, है बर्बादी, क्या हुआ? का लैतनी लम अत्तखिज फुलानन खलीला, काश अच्छे लोगों के साथ उठता बैठता। लम अत्तखिज फुलानन खलीला, या लैतनी अत्तखज्तु मअर रसूल सबीला, काश नबी की चाल चलता, नेक बनकर आता तो आज पार होता। अल्लाह जलाल में होगा। यौम तुबद्दलुल अर्ज, जमीन बदल कर तांबे की हो जाएगी। वस्समावात, आसमान बदल देगा। यौम तुदना शम्सु का मिकदार मील, सूरज सर के ऊपर ऐसे आ जाएगा जैसे सुरमादानी की सिलाई होती है, छोटी सी, ऐसे सर पर खड़ा होगा। मुस्लिम की हदीस है, इंसान ऐसे तड़प रहे होंगे। उस दिन अल्लाह ताला जलाल में आएगा। अल्लाह फरमाएगा, लोगो अनसतु इलैया कमा अनसतु इलैकुम मुनज़ अन खलक्तुकुम इला यौमिकुम हाज़ा, लोगों सुनो, मैंने तुम्हें पैदा किया, उस दिन से लेकर आज तक मैं खामोश रहा, तुम बोलते रहे, और आज मैं बोलूंगा, तुम खामोश रहोगे। फिर अल्लाह बोलेगा, क्या बोलेगा? अल्लाह फरमाएगा, लोगो एक मेरा मेयार था, एक तुम्हारा मेयार था, तुमने मेरे मेयारात को पांव के नीचे रौंदा और अपने मेयारात को ऊपर बुलंद किया। मेरा मेयार तकवा था, तुम्हारा मेयार माल था, तुमने कहा फुलान अगना मिन फुलान, क्या बात है उसके पैसे की, क्या ठाठ बाट है, तुम इस तरह के बोल बोलते थे। हालांकि मैं तुम्हें कहता था इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, लोगों ये बोल उसके बारे में बोलो जो नेक हो, और तुम कहते थे वाह क्या बात है फुलाने के मालदार की। माल बुरा नहीं है, देखो ओहदे बुरे नहीं है, नाफरमानी वाला माल बुरा है, नाफरमानी वाले ओहदे बुरे हैं। अगर अल्लाह माल दे ओहदा दे साथ तकवा भी दे तो अल्लाह की नेमत है। मुझे इससे गर्ज नहीं, मुझे इससे गर्ज है कि माल को अहमियत देना शरीयत को बेअहमियत करना, मुझे इससे गर्ज है। तो अल्लाह फरमाएगा तुम माल के पीछे भागते थे, अमाल को छोड़ते थे, माल वाले की इज्जत करते थे, अमाल वाले को ऐसे समझते थे। अब सुनो, अब क्या सुनेगा अल्लाह? अल्लाह फरमाएगा मेरे नजीक आज वो इज्जत वाला है जो नेक था, आजा। अब अल्लाह पूरे मजमे में से छांटेगा मौलवी मुल्ला नेक मुत्तकी सूफी, अल्लाह वाले उठेंगे, लिवा अहमदिन एक झंडा लाया जाएगा, अल्लाह उनको नीचे लाएगा, अल्लाह उन सबको जन्नत में भेज देगा, फिर हिसाब होगा। मेरे अजीज भाइयों, ये इज्जत है, ये आखरत की कामयाबी है। दुनिया का धोखा है, अमीर गरीब असल नहीं है, गुर्बत मालदारी असल नहीं है, नेकी तकवा असल है।
उसके साथ अल्लाह माल भी दे, बिस्मिल्लाह कौन सी बुरी चीज है, लेकिन माल ही माल हो, अमाल की कोई फिक्र ना हो, तो ये मकान काम नहीं आने, ये सवारियां बिजनेस काम नहीं आने। बाबा फरीद ने कहा था, कोई बन गया रौनक झुपड़िया दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नास ते नखरियां विच, कोई रेत गर्म ते पल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवण दा, कोई करके मकसद हल चलिया। इत्थे हर कोई फरीद मुसाफिर है, कोई अज चलिया कोई कल चलिया, किसी ने यहां नहीं रहना। नाना वालों ने हमें जिंदगी सिखाई, पढ़ा करें इनके, हमें अशआर पता है गाने वाले। बाबा फरीद ने क्या कहा, रूहानियत वाले अशआर। इन अल्लाह वालों ने क्या लिखा, रूहानियत वाले अशआर हैं। सहाबा ने वो जिंदगी चल के दिखलाई जो अल्लाह के रसूल को मतलूब थी, अहले बैत ने वो जिंदगी चल के दिखलाई जो अल्लाह के रसूल को मतलूब थी। आप देखते नहीं सहाबा की लाशें कट रही है मैदान जंग में, एक अल्लाह के दीन के लिए कुमाल तो नहीं मिल रहा था। और इमाम हुसैन मैदान करबला में अल्लाह के दीन के लिए 72 तन को साथ कटवा रहे हैं, क्या सिर्फ अल्लाह का दीन नहीं था तो और क्या था। हम कल क्या मुंह दिखलाएंगे इनको, कहने को तो हम बड़े मद्दाह हैं, उशाक हैं, नबी के भी आशिक हैं, साहब अहले बैत के भी आशिक हैं, औलिया अल्लाह के भी आशिक हैं, लेकिन जब दिन क्यामत के इन हस्तियों का सामना होगा तो किस मुंह से सामना करेंगे। सामना तो तभी अच्छा होगा कि आज हमारी जिंदगी वैसी जिंदगी हो जैसे उनकी जिंदगी थी, ऐसी हमारी जिंदगी हो। ये जिंदगी तो जिंदगी है, वरना फिर हमारे डगर और हैं, उनके उनके तौर अतवार और थे। अगर उनकी चाल चलेंगे आज हमारा मुआशरा फिर भी किसी दर्जे में, मेरे अजीजों, फिर भी किसी दर्जे में नमाज रोजा तिलावत को दीन समझता है, लेकिन ये मुआशरा मोहब्बत को, ये मुआशरा हुस्न अखलाक को, ये मुआशरा दरगुजर को, माफ करने को, सह जाने को, चुप हो जाने को दीन ही नहीं समझता। ये कहता नमाज रोजा दाढ़ी तिलावत होए और क्या चाहिए, भला मुलाजिम के साथ फट पड़े, भला बीवी को बदतमीज कर दे, भला हमसाय के साथ झगड़ा कर दे, इसका तकवा फिर भी नहीं टूटता। ये दीन नहीं है कि सिर्फ नमाज रोजा हो और जुबान में छुरियां लिए फिरते हैं, माफ करना आता ना हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो आदमी दुनिया में किसी को माफ कर देता है और उसका बस भी चलता है, यानी अगर मैं चाहूं तो अगले से बदला ले सकूं और अगर चाहूं तो उसको जलील कर सकूं, फिर भी मैंने कहा कोई बात नहीं यार, मैंने माफ किया, नहीं झगड़ा किया, नहीं उलझा, तो क्या होगा, अफल्लाहु अन्हु यौमल उसरा, अल्लाह दिन क़यामत के जब इस पर अल्लाह का बस चल रहा होगा अल्लाह इसको माफ कर देगा। माफ करना सीखें। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैहा उनके पास एक आदमी आया, उन्होंने कहा जी फला आदमी आपको बुरा भला कह रहा था, तो इमाम साहब ने क्या फरमाया, कहा मेरे आगे एक घाटी है, अगर उस घाटी में मैं पार हो गया, यानी पुल सिरा, अगर मैं पार हो गया तो फिर इसकी गालियों की मुझे कोई परवाह नहीं है, और अगर मैं पार ना हो सका तो मैं जितना ये बुरा कह रहा है फिर उससे भी ज्यादा बुरा ठहरा। उनकी नजरें आखिरत की तरफ थी, हमें क्या करके फलां को बुरा भला कर, हम कहते होता कौन है, हम देख लेते हैं। अजब वाक्य उनका, उनका गुलाम तनूर से सीख डालकर कुछ निकाल रहा था, उनका छोटा बेटा सोया हो सकता, उन्होंने जो सीख निकाली जोर से वो जली हुई थी, वो बच्चे को सीने पे जो लगी, छोटा बेटा था बैठा था, वो उस जख्म से ही फौत हो। उन्होंने आकर बताया कि आपका बेटा इस गुलाम के सीख के निकालने से फौत हो गया है, बताएं मेरा मुलाजिम और मेरा नौकर वो ऐसा करे और मेरा बच्चा मरे, सबसे पहले उसको नौकरी से निकालूंगा, बाकी तो बाद की बातें जो बदले लूंगा। उन्होंने क्या फरमाया अपने मुलाजिम को, फरमाया या बुनैया इन्ना कलम था अम्मद, मुलाजिम के को क्या कह रहे हैं, फरमाया मेरे प्यारे बेटे मुझे मालूम है कि आपने जान बूझ कर ऐसे नहीं किया, कोई बात नहीं, ये कहा और कुछ भी नहीं कहा एक लफ्ज, क्या दिल है, क्या मुआफियां हैं, क्या दरगुजर है, हमें इसका पता ही कोई। मसूद बिन खालिद हमजानी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी जिंदगी में एक रविश थी, एक उनकी अच्छी आदत थी कि जब भी किसी आदमी के साथ, किसी आदमी के उनके साथ अनबन हो जाती तो वो बाद में उसको जब नदामत होती तो माफी मांगने आता, कई हजरत गलती हो गई है माफ फरमा दो, तो एक ही जुमला बहते थे, कहते थे, फरमाते थे अलमाजी ला युज़कर, फरमाते थे छोड़ो जो हो गया उसको नहीं छेड़ा करते, कोई बात।
तो जिससे भी गलती होती माफी मांगने आते हैं, वो पहला जुमला यही कहते हैं अलमाजी ला यूज कर, छोड़ो जो हो गया उसको नहीं छेड़ा करते कोई बात। एक आदत हो गई थी, इंतकाल हुआ, किसी ने पूछा ख्वाब में कि क्या हुआ आपके साथ, कहने लगे जब मैं अल्लाह की बारगाह में पेश हुआ तो अल्लाह ने मुझे फरमाया मसूद का मैं कांप गया, तो मैंने अल्लाह जब बात सुनी तो आगे से अल्लाह की तरफ से दूसरा जवाब ये आया, दूसरा जुमला का मसूद आगे का अलमाजी लाइस कर, मसूद जो तेरा हुआ सो हुआ, छोड़ पिछली को क्या छेड़ना है, फंतली को भी इला जन्ना, फरिश्ते इसको जन्नत में ले जाओ। ये दुनिया में लोगों के हिसाब नहीं लेता था, आज मुझ रब को हिसाब लेते हुए इससे शर्म आती है, जा जन्नत एक नेकी पार कर। तो हम ये दस्तूर बनाए, लोगों को माफ करना सीखें, माफ करना सीखें, मोहब्बतें फैलाना सीखें, दरगुजर करना सीखें। कम अज कम मेरी बीवी को मुझसे तकलीफ नहीं होनी चाहिए, मेरे बेटे को, मेरे मुलाजिम को, मेरे पड़ोसी को, ये मेरे करीब तरीन लोग हैं, इनको मेरी जात से तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा मैं बन गया तो इंशाल्लाह बेड़े पार। अगर जबान का बुरा निकला तो मेरे अजीज भाइयों नमाजें भी ना बचा सकेंगी, हदीस से साबित। तो चूंकि मेरा वक्त मुकम्मल हो रहा है, मैं इसी पर ही बात को खत्म करना चाहता हूं कि हम अपनी आखिरत की तैयारी करें जिसमें सरदस्त नमाज है, रोजा है। ये देखें सर्दियों के अब दिन है, रमजान गर्मियों में आया था, रब रहीम करीम को देखो, रमजान गर्मियों में आया था, रोजे फर्ज हुए थे, किसी आदमी से किसी वजह से छूट गए, किसी उजर की वजह से या सुस्ती और गफलत की वजह से। अगर रोजों की कजा अभी सर्दियों में कर ले तो अभी अल्लाह वो रोजे शुमार कर लेता है, फरमाता है कोई बात नहीं, 30 रखने थे तूने 20 रखे थे, 10 छूट गए थे, सर्दियों में भी तौबा करके रख लिए तो पार हो गए। तो मैं सबसे अर्ज करूंगा अगर किसी के रमजान के रोजे छूटे हुए हैं तो वो अपने रोजों की इन सर्दियों में कजा कर ले, जिन सर्दियों में इफ्तारी और सहरी के वक्त भूख प्यास का एहसास ही नहीं होता। एक तो मेरे अजीज भाई रोजे अपने कजा कर लें, जकात किसी ने नहीं दी जकात दे, किसी पर हज फर्ज है, हज की दरखास्तें प्राइवेट की जा रही हैं, फर्ज हज अदा करे। अल्लाह के नबी ने फरमाया हज करो मालदार हो जाओगे, सरकार ने फरमाया हज करो मालदार हो जाओगे, अल्लाह के नबी पर भी यकीन नहीं तो किस पर यकीन होगा। हज करने से आदमी गरीब नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता, ये हदीस है। तो हज फर्ज है, पैसे निकालो हज पे लगाओ, अल्लाह तुम्हें अमीर करेगा, तुम्हारी रोजियों में बरकतें देगा। ये मिंबर की बात नहीं, ये मिंबर मुस्तफा की बात है कि हाजी मालदार होता है, हाजी गरीब नहीं होता। रोजे हैं वो अदा करो, जकात है वो अदा करो, किसी से लड़ाई झगड़ा है उससे सुलह करना, मसलक की बुनियाद पर, सियासी पार्टी की बुनियाद पर नफरत नहीं होनी चाहिए। सबकी सियासी पार्टी एक नहीं हो सकती, मुमकिन ही नहीं, सबका मसलक एक नहीं हो सकता, मुमकिन ही नहीं, इख्तलाफ फितरत इंसानियत। लेकिन इन इख्तलाफात के साथ जबान में शहद हो, जबान में शहद हो, हंजल ना हो, कुड़तम्मा ना हो, जबान मीठी हो, कड़वी ना हो। हमें इख्तलाफ है सियासी पार्टी से कोई बात नहीं, लेकिन नाम अदब से लेंगे, एहतराम से लेंगे, गाली के साथ नहीं लेंगे। किसी मसलक से मुझे इख्तलाफ है लेकिन हम उसे एहतराम करेंगे, उसे गले लगेंगे, हम उसे मोहब्बत करेंगे, इख्तलाफ अपनी जगह। किसी रिश्तेदार से हो गया इख्तलाफ है लेकिन हम शादी खुशी पे आएंगे जाएंगे, लेकिन हम उसे उलझेंगे नहीं, लड़ेंगे नहीं। तो मेरे अजीज भाई, मेरा एक पैगाम मोहब्बत का है, सबसे मिलो, सबको गले लगाओ, सबसे इत्तेहाद और मोहब्बत के साथ रहो, नफरत ना करो, अपने दिल में अपना मसलक जो है आप उस पर काबू रहें, लेकिन मोहब्बत के बोल बोलें, अपनी पार्टी को काबू रखें, अगले से मोहब्बत के साथ मिलें। ये मोहब्बत जन्नत दिलाएगी, ये मोहब्बत जन्नत दिलाएगी, ये मोहब्बत जन्नत दिलाएगी, नफरत जहन्नम को आदमी इंसान को जहन्नम रसीद करती है। तो मोहब्बतों के साथ रहें, मीठा बोल बोलें, बीवी बच्चा मुलाजिम शगिर्द इनके साथ अगर कभी कोई बदतमीजी बद अखलाकी हो गई है, अगर हो चुकी है तो घर जाकर माफी मांगें, इससे इज्जत घटती नहीं है बढ़ती है, मोहब्बतें बढ़ती हैं, जिंदगियां खुशगवार गुजरती हैं, सुख सुकून से गुजरती हैं, माफियां मांगने से, गर्दनों में सरिये डालने से जिंदगियां मुश्किल हो जाती हैं, मोहब्बतों से जिंदगियां अच्छी गुजरती हैं, मौत अच्छी आती है, आखिरत अच्छी बनती है। अल्लाह ताला मुझे और आपको मौत की तैयारी करने वाला बनाए, रोजाना कम अज कम 15 मिनट तिलावत,
एक तस्बीह या तीन तस्बीह दुरूद पाक की, एक तस्बीह या तीन तस्बीह इस्तगफार की, एक तस्बीह या तीन तस्बीह तीसरे कलमे की रोजाना पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, नमाजों का एहतमाम करने वाला बनाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।